आपको दिखाता हूँ वैसे मैं कैसे होते हैं व्यू। व्यू मतलब ये है व्यू ना, ये देखो ये है व्यू। ये नज़दीक से देखो, ये पूरा मतलब व्यू से लगा पड़ा है पेड़। तो हम जो है व्यू जो है खाएंगे थोड़े हल्के हल्के, घर को भी ले जाएंगे। आप जो है वो ब्लॉग में बने रहो, मैं मुझसे पेड़ पे चढ़ के तो नहीं, इनको निकालूंगा नीचे से ही करेंगे। देखो व्यू बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही अच्छे हैं। बारिश हुई है, पानी भी है इनमें, देख पा रहे हैं पानी। तो ऐसा नहीं है कि गंदे हैं, बहुत अच्छे हैं। बाय बाय।